आज मैं बना रही हूँ ये मसाला जो कि बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। ऐसा मसाला ना ही खांसी होगी, ना जुकाम होगा, ना ही सर्दी लगेगी। बच्चों को अगर खांसी हो, जुकाम हो, सर्दी लगती हो तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होगा, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए। और ये मसाला ऐसा है कि आप एक बार बना कर रख दो, पूरी सर्दी चलने वाला है। तो हेलो एवरीवन, सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। चलिए, यहाँ पर सबसे पहले ये जो पूरा तुलसी का बगीचा है ये मेरा ही है और बहुत ही बढ़िया तरीके से मेरे यहाँ तुलसी हो रखी हैं। तो सबसे पहले जो इस मसाले का मेन इंग्रेडिएंट है वो है तुलसी, और मैंने यहाँ पे तुलसी को तोड़ लिया है। तो ये तुलसी अगर इस तरीके से आप तोड़ेंगे तो ये तुलसी और भी बढ़िया तरीके से ग्रोथ करेगी। तो मैंने तुलसी को तोड़कर अच्छे से धो लिया है और मैंने ये फैला लिया है। तो धूप में ना सुखाकर अगर तुलसी को छाया में सुखाएंगे तो तुलसी में जो खुशबू है वो वैसे ही बरकरार रहने वाली है। तो चलिए, तुलसी सूख गई है। अब मैंने यहाँ पर गैस पे कढ़ाई रख दी है और इसमें डाल दिए हैं मैंने 8 से 10 तेज पत्ते। तब तक इन्हें सुखाएंगे जब तक इनमें जो मॉइस्चर है वो सूख ना जाए, उड़ जाए। अब हम कुछ सामग्री और लेंगे। तो यहाँ पर मैंने छोटी इलायची ले ली है, हरी वाली, 1 बड़ा चम्मच, और 4 मैंने बड़ी वाली इलायची ले ली है, काली वाली, तो ये भी ले ली है। और यहाँ पर मैंने दालचीनी ले ली है, ये दालचीनी की जो लकड़ियाँ होती हैं ये ले ली है मैंने। और यहाँ पे ये सौंठ, सूखा वाला अदरक जो है ये भी मैंने ले लिया है। तो ये देखिए, और आधा चम्मच मैंने ले लिया है सफ़ेद वाली मिर्च। सफ़ेद मिर्च ठीक वैसी ही होती है जैसे काली मिर्च होती है, नज़ला जुकाम में बहुत ही ज़्यादा आराम करने वाली है। तो ये भी मैंने ले ली है। और यहाँ पर मैंने काली मिर्च भी ले ली है। और ये देखिए, ये दोनों मैंने बराबर की मात्रा में ली है, आधा आधा चम्मच। और ये देखिए, ये भी डाल देंगे हम इसमें। अभी मैंने गैस को ऑन नहीं किया है, तो इसमें कढ़ाई में सभी सामग्रियाँ इकट्ठी कर रही हूँ। तो देख लीजिए, यहाँ पर मैंने लौंग भी ली है और ये लौंग भी मैंने आधा चम्मच लिया है। तो ये डाल देंगे ये भी इसमें। और सबसे ख़ास चीज़ जो इसमें सौंफ है वो भी मैंने 2 बड़े चम्मच डाल दिए हैं इसमें। तो जैसे कि सभी ये चीज़ों की, गरम मसालों की तासीर गरम होती है, तो यहाँ पर इन गरम मसालों की तासीर को बैलेंस करने के लिए ये सौंफ को डाला है, इसलिए मैंने सौंफ ज़्यादा डाली है। तो यहाँ पे देखिए, ये है मुलैठी, इसका दूसरा क्या नाम है मुझे नहीं पता, और मैं इसका जो दूसरा जो भी नाम है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने ये ले लिया है अजवाइन, आधा चम्मच। तो ये देखिए, ये भी मैं इसमें डाल दूँगी। तो इसमें जो भी मोटे मसाले हैं जैसे कि मुलैठी और या फिर अदरक सूखा वाला, इसे कूट कर तब इसमें डाल सकते हैं। तो इसे हम इस तरीके से धीमी आंच पे तब तक इसे चलाते रहेंगे जब तक इसमें जो भी मॉइस्चर है वो उड़ ना जाए। तो ये अच्छे से सूख जाएगा, तब हम ये मसाले कूट लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, ये जो तुलसी थी ये पूरी तरीके से सूख तो गई है, लेकिन एक इसमें नमी वाला जो मतलब होता है एक सीलासापन वो है। तो मैं इसे भूनूंगी तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि भूनने के बाद इसकी जो खुशबू है तुलसी की वो उड़ जाएगी। तो मैंने ये मिक्सी में डालकर चला लिया है। तो इसके जो मोटे मोटे पार्ट थे वो तो एक साइड कर दिए मैंने, और जो मुझे चाहिए था इसका बारीक वाला, जैसे बीज वाला हिस्सा और पत्तियाँ, तो वो मैंने ले ली हैं। और ये मसाले भी अच्छे से भुन गए हैं, मतलब सूख गए हैं जैसे कि हमें चाहिए थे। अब इस टाइम पे आप ये मोटी मोटी चीज़ें कूट सकते हैं। अगर मिक्सी के गिलास में जैसे मैं पीस रही हूँ इस तरीके से पीस जाए तो ठीक है, नहीं तो एक बार इन्हें कूट लें पहले हल्का दरदरा, उसके बाद इस तरीके से पीस लें। तो जब ये इस तरह का पीस गया था, तब मैंने इसमें ये तुलसी की पत्तियाँ और जो तेज पत्ता है वो डाल दिया है। तो ये देखिए, अब हम ये डाल देंगे इसमें और एक बार और चला देंगे। तो यहाँ पर मैंने तेज पत्ता भी डाल दिया था, जो कि इस टाइम पे दिखाई नहीं दिया, इसमें डाल लेती।
तो ये बहुत ही बढ़िया चाय का मसाला बनकर तैयार हो गया है। आप इसे चाय में डाल सकते हैं, एक चुटकी बराबर। 1 कप चाय में 1 चुटकी बराबर ही डालें। और अगर छोटे बच्चों को इसे देना हो खांसी जुकाम नज़ला में, तो आप क्या करेंगे, 1 कप पानी गर्म करेंगे और गर्म पानी में इसे डालेंगे और 1 से 2 मिनट तक रहने दें, फिर इसे छानकर बच्चों को पिला सकते हैं। तो ये खांसी जुकाम में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करने वाला है। और चाय का तो स्पेशल मसाला ये बनकर तैयार हो ही गया है। तो आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं 2 से 3 महीने के लिए। तो मेरा तो ये पूरी सर्दी मतलब 2-3 महीने चल जाने वाला है। और अगर आप इसे ज़्यादा बना कर रखेंगे तो इसकी खुशबू उड़ जाएगी। तो इससे अच्छा है ताज़ा ताज़ा बनाएं, मतलब 1-2 महीने के लिए बनाएं, फिर दोबारा बना सकते हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया चाय मसाला बनकर तैयार हुआ है। बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए बहुत ही अच्छा है। इसे अलग अलग तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया है बच्चों को किस तरीके से देना है। और आप चाहे तो इसे काली चाय मतलब ब्लैक टी बनाते हैं तो उसमें डाल सकते हैं, बिना दूध वाली चाय, वो भी बहुत ही बढ़िया लगती है। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते, बाय बाय।